स्वागत है आपका आईटी ज्ञान इंदौर में। आज हम नोकिया 5.1 प्लस मोबाइल का चार्जिंग कनेक्टर रिप्लेस करना सीख रहे हैं। तो देखिए, ये जो फ़ोन है इसमें टाइप सी कनेक्टर है और एक बार आप इसकी कंडीशन देख लीजिए। तो मैं इसको लगा रहा हूँ चार्ज पे। ये देखिए, एम्पियर जो है ये बिल्कुल भी नहीं ले रहा है। इसका चार्जिंग कनेक्टर हम करेंगे रिप्लेस। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो अब बोर्ड को हमने पीसीबी स्टैंड में फिट कर लिया है। सबसे पहले इसमें डालते हैं थोड़ा सा फ्लक्स पेस्ट। चार्जिंग कनेक्टर निकल गया है और देखिए जो इसके पॉइंट्स हैं वो भी नहीं उखड़े हैं। तो ठीक है, अब हम एक बार पीसीबी को क्लीन करेंगे, पीपीडी लगाएंगे और पेस्ट लगाएंगे। उसके बाद इसके ऊपर आयरन चला के इस पीसीबी को क्लीन करेंगे। ये पीपीडी हम इसलिए अप्लाई कर रहे हैं क्योंकि कंपनी का जो सोल्डर होता है वो हार्ड होता है। तो पीपीडी इसमें मिक्स हो जाएगा, तो जब इस पर सोल्डरिंग विक चलाएंगे तो इसका पूरा सोल्डर जो है वो आसानी से उठा लेंगे हम। ठीक है, अब एक बार इस पर चलाते हैं हम आयरन। ये देखिए, हल्का हाथ रखना है, ऐसे गोल गोल चलाते रहेंगे। बोर्ड को थोड़ा साफ कर लेते हैं। देखिए, अब हमें क्या करना है कि ये वाले जो इसकी सप्लाई की जो लाइंस हैं, इनको हमने पीपीडी लगा के थोड़ा थोड़ा ऊपर उठा दिया है। तो जब हम कनेक्टर जब लगाएंगे तो इसका सोल्डर हल्का हल्का पिघलेगा और कनेक्टर के लेग्स को पकड़ लेगा। और ये वाले पॉइंट्स जो आप देख रहे हो, ये हमने अच्छी तरह से खाली कर लिए हैं, तो इसमें इसके जो है वो लेग्स फिट हो जाएंगे। ओके, अब ये जो पिंस आपको दिख रही है, इन पिंस पे हम क्या करेंगे, हल्का हल्का सा सोल्डर लगा देंगे। ज़्यादा नहीं लगाना है, बिल्कुल थोड़ा थोड़ा सा लगाना है। तो ये देखिए, हल्का हल्का सा जो सोल्डर है वो लगभग सभी पिनों पर लग गया है। अब हम फिर से चलते हैं बोर्ड की तरफ। थोड़ा सा जो सोल्डर है वो यहाँ पर नहीं लगा है, मुझे ऐसा लग रहा है, तो मैं हल्का सा पीपीडी लेके इसके ऊपर लगा देता हूँ। ये देखिए, अब ठीक हो गया है ये। और हल्का सा हम यहाँ भी लगा देते हैं। यहाँ भी थोड़ा सा मुझे हल्का सा कम लग रहा है। तो ये देखिए, अब ठीक है। ये साइड में जो ये होल्स दिख रहे हैं, ये वाले, अगर ये होल्स प्रॉपरली खाली होते हैं तो कनेक्टर बहुत स्मूथली लगता है, जैसे कि अभी हमने लगाया है। अब ये यहाँ पर रखा गया है। अब हमें क्या करना है, इस पर थोड़ा सा पेस्ट लगाना है और इस पर से हल्की सी हीट देनी है इसके ऊपर।
जिससे क्या होगा, वो थोड़ा जो ये जैसे देखिए हिल रहा है ना, ये हिलना बंद हो जाएगा। उसके बाद फिर हम इसको आयरन से आगे का प्रोसेस करेंगे। तो देखिए इसकी जो पिन है वो पिघल कर वहाँ पर चिपक गई है। ओके, तो ऑलमोस्ट अब हमारा काम हो चुका है। अब पीसीबी को फाइनल क्लीन करके इसको बोर्ड में लगा कर देखते हैं कि क्या ये हमारा सक्सेस हुआ या नहीं हुआ। तो ये देखिए पीछे से हो गया है ये क्लीन। एक बार इधर की कंडीशन देख लेते हैं। तो ये देखिए यहाँ पर भी सब सही है। अब इसको एक बार पीसीबी में लगाकर हम चेक करते हैं। तो ये देखिए चार्जिंग जो है वो लेने लगा है फ़ोन अब। तो ये जो कनेक्टर है ये सक्सेसफुली हमारा लग गया है। एक बार वो इसका लोगो भी देख लेते हैं चार्जिंग का। फ़ोन में अभी बैटरी बिल्कुल डाउन है। ये देखिए चार्जिंग का लोगो परसेंटेज बताने लग गया है। तो दोस्तों ये चार्जिंग कनेक्टर C टाइप चार्जिंग कनेक्टर हमारा 100% सक्सेसफुल रहा है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग।